गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स, ओपन लेसन फोर द नर्वस सिस्टम, पेज 44. टुडे वी विल नो अबाउट आर सेंस ऑर्गन्स. व्हाट आर सेंस ऑर्गन? लेट मी गिव यू वन एग्जांपल टू अंडरस्टैंड इट इन अ बेटर वे. थिंक अबाउट व्हाट हैपेंस व्हेन योर मदर और फादर टेल यू दैट डिनर इज रेडी. यू कैन हियर देम आस्किंग यू टू वॉश योर हैंड्स. Feel the soap and water against your skin. Smell what's cooking. See your chair at the table and taste the food on your plate. You can do all of that just because of your senses. So, the sense organs are the body organs by which humans are able to see, smell, hear, taste, and feel. Today we are going to discuss about sense organ, eyes. Eyes are the visual sensory organs of human body. Eyes help us to see the world around us. Eyes होती है हमारी visual sensory organ होती है और eyes से ही हम अपने around surrounding में देखते हैं. They work like cameras and send images to the brain. और जो eyes होती हैं वो camera की तरह work करती है और images हमारी brain तक पहुँचाती है. The brain in return tell us what we have seen. जो brain होता है, brain तक जब message transmit होता है तो brain हमें बताता है कि हमने क्या देखा. Now open lesson 4, the nervous system, page number 44. Students, have you opened lesson number 4, the nervous system, page number 44? Let us begin with our topic, sense organs. The 5 sense organs are eyes, ears, nose, tongue and skin. All of us know ki hamare 5 sense organs hote hain, that are eyes, ears, nose, tongue and skin. Let us study about them in detail. Today we are going to study about eyes. We have 2 eyes present in the eye socket of our skull. हमारे skull में eye socket होते हैं जिनमें 2 eyes present हैं. Eyes help us to see the world around us. With the help of eyes हम क्या करते हैं, हम अपने आसपास का world देखते हैं. They work like cameras and send moving images to the brain. जो eyes है वो camera की तरह work करती है और हमारे brain तक moving images को पहुंचाती है. The brain in return tells us what we have seen. जैसे ही image हमारे brain तक पहुंचती है तो brain हमें क्या बताते हैं कि हमने क्या देखा, what we have seen. Eyes are covered with flap-like eyelids. जो हमारी eyes हैं वो किससे covered हैं? Flap-like eyelids. You can see in the image, just above our eyes are eyelids. Eyelids protect the eyes from foreign matter such as dust, dirt and other debris. जो हमारी eyelids हैं वो हमारी eyes को protect करती है dust, dirt और debris से. The eyelashes present on the eyelids and the eyebrows protect the eyes from dust. जो eyelashes होती है हमारी और eyebrow होते हैं वो भी हमारे eyes को protect करती है dust से. Students, in this image you can see the black part is known as pupil, the blue part iris and the white part is known as eyeball. We can see an object when light bounces off the object and enters the eye through a clear transparent area called the cornea. जब light किसी object पर पड़ती है और वो हमारे eyes में enter करती है तो हमें वो clear transparent दिखता है, that is because of cornea. You can see cornea is here. Behind the cornea is the iris. It is a flat colored ring shaped membrane. Cornea की back side क्या होता है? Iris होता है. See here.
और ये एक फ्लैट कलर्ड और इसका शेप क्या होता है, रिंग शेप मेम्ब्रेन होता है विद एन एडजस्टेबल सर्कुलर ओपनिंग। और इसकी क्या एक एडजस्टेबल सर्कुलर ओपनिंग होती है डैट इज़ नोन एज प्यूपल इन द सेंटर। जो ये ब्लैक पार्ट होता है इसे प्यूपल बोला जाता है। द प्यूपल विच लुक्स लाइक अ ब्लैक स्पॉट इज एक्चुअली एन ओपनिंग इन द आइरिस। जो प्यूपल है वो क्या होता है, एक ब्लैक स्पॉट होता है जो रियलिटी में क्या होता है, एक ओपनिंग पॉइंट होता है आइरिस का डैट लेट्स लाइट इन टू द आई और इसके थ्रू लाइट आपके आईज में जाती है। मसल्स इन द आइरिस मेक द प्यूपल बिगर और स्मॉलर टू लेट इन लाइट। और जो मसल्स होते हैं आइरिस में वो क्या हो जाते हैं, कभी बड़े होते हैं कभी छोटे हो जाते हैं, जिससे हमें प्यूपल कभी बड़ा दिखता है कभी छोटा दिखता है एंड इट डिपेंड्स ऑन द लाइट, जैसे ऑन द ब्राइटनेस आउटसाइड, जैसे लाइट की ब्राइटनेस होगी वैसे ही हमें वो दिखेगा, कभी बड़ा दिखेगा कभी छोटा दिखेगा एंड इट डिपेंड्स ऑन द लाइट। व्हेन इट इज़ डार्क आउटसाइड द प्यूपल्स बिकम बिगर टू लेट इन मोर लाइट। जब बाहर डार्कनेस होती है तो प्यूपल क्या हो जाता है, बड़ा हो जाता है जिससे लाइट एंटर ईजिली होती है। When there is bright sunlight, जब आप धूप में होते हो the pupils become smaller to let in less light। और उस मौके पे जो pupil है जो वो black आपको spot दिखता है वो छोटा हो जाता है ताकि आपके eyes में less light जाए। Behind the pupil is a clear lens, और जो pupil है उसके back side में एक clear lens है। The lens focuses the picture on the retina, और जो लेंस है वो क्या करती है, फोकस करती है पिक्चर पे रेटिना पे। देयर आर टाइनी नर्व्स ऑन द रेटिना, और अगर आप देखोगे इमेज में ये देखो यहाँ पे टाइनी नर्व्स है रेटिना के अंदर। दीज नर्व्स सेंड द मैसेजेस टू अ बिगर नर्व, और ये जो टाइनी नर्व्स हैं ये क्या करती है, मैसेज भेजती हैं जो बिगर नर्व है जिसे कि हम बोलते हैं ऑप्टिक नर्व। ये टाइनी नर्व्स मैसेजेस भेजती हैं ऑप्टिक नर्व को। देन द ऑप्टिक नर्व कैरीज मैसेजेस टू द ब्रेन, और जो ये ऑप्टिक नर्व है ये मैसेजेस किसको भेजती हैं, ब्रेन को। द ब्रेन अंडरस्टैंड्स एंड टेल व्हाट यू हैव सीन, और जब ब्रेन समझ जाता है तो वो आपको बताता है कि आपने क्या देखा। सो आपने देखा कि अगर आप कोई इमेज अगर आप देखते हो या कुछ भी अगर आप अपने अराउंड सराउंडिंग में देखते हो तो उसका कंप्लीट प्रोसेस क्या होता है। स्टूडेंट्स आई होप आपको ये टॉपिक अच्छे से समझ आया है। थैंक यू एंड गुड बाय।